उस समय ठाकुर जी कहां हैं? निकुंज में हैं। तो मंगला के दर्शन राधा वल्लभ जी के वो नंद भवन के नहीं है, वो उस समय निकुंज के लाला है। सहचरियां उनकी सेवा कर रही हैं और रात में ठाकुर जी यशोदा मैया सुला देती हैं तो ठाकुर जी खर्राटे मार के सो जाते हैं। और जैसे यशोदा मैया देखे लाला सो गए हो, जैसी यशोदा मैया सोती हैं, सोई चुपचाप ठाकुर जी निकुंज में चले जाते हैं और वहां पे सब सखियां श्री जी श्यामा जी सबके संग रास विहार करते हैं। और सुबह सुबह भोर होते ही ठाकुर जी दौड़ करके आते हैं। यशोदा मैया उठे वहां से पहले तो आके ठाकुर जी मैया के बगल में सो जाते हैं। ठाकुर जी आके सोते हैं, तुरंत मैया का उठना होता है। मैया के लाला भोर है गई, चल उठ जा। लाला कैसे बताए, रात भर सोयो नहीं मैं तो। ब्रज की लीला तो अद्भुत है। कोई पद आ नहीं रहा मेरे दिमाग में, नहीं तो सुनाऊं मंगला का कोई ऐसा भाव जहां ठाकुर जी निकुंज से आ रहे हैं पद है, वो ढूंढना पड़ेगा, समय लगे, लेकिन बहुत अच्छे अच्छे भाव है। तो नवीनता यह आप भी कर सकते हैं। रात्रि में शयन कराए ठाकुर जी को, तो शयन कराते समय विचार करो, ठाकुर जी आज जय कौन सी लीला में जाओगे, सेवा का चिंतन करते हुए शयन करा दो और फिर विचार करो आज कौन सी लीला होगी, आज कहां जाएंगे ठाकुर जी। अच्छा, और फिर सवेरे ठाकुर जी को वही भाव धारण करा के मंगला कर दो। ठाकुर जी धीमे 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 आपके भावों को ऐसे स्वीकार करेंगे, आप जो विचार करेंगे रात में ठाकुर जी वैसे ही लीला प्रकट कर देंगे। कभी स्वप्न में वो भाव दिखने लगेगा, कभी विचारों में वो भाव दिखने लगेगा। सेवा की बड़ी अद्भुत पद्धति है। हमारे जगन्नाथ महाप्रभु, पूरी दुनिया में ठाकुर जी का बड़ा श्रृंगार सवेरे होता है। जैसे राधा रमन जी जाओ, राधा वल्लभ जी, बिहारी जी जाओ, तो सुबह सुबह श्रृंगार आरती जब होती है तब ठाकुर जी पूरा श्रृंगार कर लेते हैं, मुकुट से लेकर के पैर तक का। शयन आरती में लगभग सारे मंदिरों में श्रृंगार घट जाता है। ठाकुर जी की पाग हल्की कर देते हैं, पोशाक हल्की कर देते हैं, आभूषण हल्के कर देते हैं। पर जगन्नाथपुरी में उल्टा है। जगन्नाथपुरी में शयन श्रृंगार का नाम ही है बड़ श्रृंगार, बड़ा श्रृंगार। इतने पुष्प पहनते हैं ठाकुर जी, यहां पे आंखों पर, मुख पर, हाथ पर, सब जगह पुष्प ही पुष्प। इतना अद्भुत श्रृंगार होता है ठाकुर जी का। मैंने पूछा कि भैया ये जगन्नाथ जी को पूरे दिन तो हल्के हल्के श्रृंगार, रात में इतना भारी श्रृंगार करके क्यों सुलाते हो? अब आपको कोई हार पहना दे, गले में बिल्कुल यहाँ पे वो पहना दे, पूरी चूड़ियां पहना दे, माताओं को गले पैरों में पाजेब पहना दे, कमर में कौंदरी, अब सो जाओ, ऐसे कौन सोता है? भाइयों को कहे टाई लगा लो, कोट पहन लो, नीचे पजामा पहन लो, मोजे पहन लो, शूज पहन, अब सो जाओ, ऐसे कौन सोता है? ये तो नियम है कि भाई हल्के वस्त्रों में ही सोया जाता है। पर जगन्नाथ जी इतना श्रृंगार करके क्यों सोते हैं? तो पुजारी जी बोले अंदर की बात है। कपाट बंद करते ही ठाकुर जी भाग जाते हैं। बोले कहां? बोले वृंदावन जाते हैं रास करने के लिए। तो मैंने कि रास तो सारे ठाकुर जी करते हैं। राधा रमन जी भी कपाट बंद होने के बाद रास में चले जाते हैं, राधा वल्लभ जी रास में जाते हैं, बिहारी जी भी रास में जाते हैं। उनका तो इतना श्रृंगार होता नहीं। तो पुजारी जी कितनी अच्छी बात बोले कि जो जगन्नाथपुरी में ठाकुर जी है ना, वो प्रेम विगलित ठाकुर, पिघले हुए ठाकुर जी। उनके हाथ नहीं है, उनके पैर नहीं है, उनके मुख नहीं है। तो बोले राधा रमन, राधा वल्लभ, बिहारी जी आदि इन सबके तो हाथ हैं। कपाट बंद करके पुजारी गए, ये खुद ही अपने सिर कानन में कुंडल पहन लेते हैं, सिर पे मुकुट पहन लेते हैं, गले में हार पहन लेते हैं, कड़ूला पहन के, पाजेब पहन के भागते हैं रास में। पर हमारे जगन्नाथ जी के हाथ पाम नहीं है, इसलिए पुजारी श्रृंगार करके इनको शयन में भेजते हैं। जाओ अब रास में जाओ। नवीनता, सेवा में कुछ नया लाया कीजिए। जैसे रसोई घर में काम करने वाली माताएं, घर संभालने वाली माताएं हर दिन कुछ नया बनाती हैं, बच्चे को प्रिय लगे, पति को प्रिय लगे। ऐसी सेवा में भी सेवकों को नवीनता लानी चाहिए। ऑफरिंग, प्रस्तुतिकरण, उससे ठाकुर जी प्रसन्न होते हैं। तो वृत्रासुर की स्तुति में विशेषता यह है कि सामान्य स्तुति नहीं है, कुछ अद्भुत है। क्या कह रहा है वृत्रासुर? अहम हरे तव पादैकमूल दासानुदासो भवतास्मि भूय मनस्मरेता सुपतेर्गुणांस्ते गृणीतवा कर्म करोतु काय। ध्यान से सुनो। बैठ गया वृत्रासुर और ठाकुर जी से कहा, हे हरि, मुझे आपके चरणार विंद नहीं चाहिए। लो, सब तो ये कहते हैं कि हरि जी माने चाकर राखो जी, मीराबाई कहती हैं। चाकर रहसूं, बाग लगासूं, नित उठ दर्शन पासूं, वृंदावन की कुंज गलिन में हरि की लीला गासूं, श्याम माने चाकर राखो जी। मीराबाई कहती मुझे आप अपने यहां नौकरी दे दो,
मैं आपके चरण दबाऊंगी, वृंदावन की सफाई करूंगी, पुष्प बंगले लगाऊंगी, खूब बढ़िया आनंद कराऊंगी, नाथ मुझे चाकर दे दो, चाकरी दे दो। लेकिन यहां पर वृत्रासुर क्या कह रहा है, ठाकुर जी मुझे आपके चरण नहीं चाहिए। लो, यहीं ठाकुर जी के कान खड़े हो गए। बोले सब ने ये गाया कि नाथ आपके चरण दे दो, आपकी शरण दे दो, आपका सानिध्य दे दो। ये पहला वक्त आया। यहीं से पता चलता है कि ऑफरिंग ही खींच रही है ठाकुर जी को, प्रस्तुतिकरण ही अलग है। भगवान मानो आकाश से देख रहे हो, मेरे चरण नहीं चाहिए तो फिर क्या चाहिए? वृत्रासुर कहता पहले वचन दो, जो मांगूंगा सो दोगे। भगवान बोले अब तो देना पड़ेगा भाई, कुछ नया बोल रहा है, मांग क्या चाहिए? हमारे नहीं चाहिए। अच्छा जरूर लक्ष्मी जी के चरण चाहिए होंगे, हम भाई धन है ना, साक्षात लक्ष्मी वही चाहिए होंगी तुझे। क्या चाहिए बता? बोले आपके चरणार विंद नहीं चाहिए। ठाकुर जी बोले नहीं चाहिए तो फिर चाहिए क्या? बोले आपके चरणों के जो दास हैं, उन दासों के चरणों के जो दास हैं, और उन दासों के चरणों के जो दास हैं, उनका मुझे दास बना दो, ऐसी मुझ पर कृपा कर दो। दासानुदासो भवतास्मि भूय। ठाकुर जी मानो अपने 4-5 काम बंद करके किनारे धर दी। बोले वाह भाई, कुछ नया, ये क्या बात हुई? मतलब दासानुदासो भवतास्मि भूय, हम नहीं चाहिए, हमारा दास भी नहीं चाहिए। एक तो होता है ना कि ठीक है प्रधानमंत्री से नहीं मिला सकते तो उनके पर्सनल असिस्टेंट से मिला दो, पर ये कौन बोलता है कि प्रधानमंत्री के पीए के पीए के पीए के पीए से हमको मिला दो? ये तो कोई पागल व्यक्ति बोलेगा, उससे कौन मिलता है? पर कोई प्रधानमंत्री को पत्र लिख रहा है कि हे प्रधानमंत्री महोदय, आप मुझे बहुत प्रिय लगते हैं पर मुझे आपसे नहीं मिलना। आपकी सेवा में जो आपके पर्सनल असिस्टेंट रहते हैं वो भी मुझे बहुत अच्छे, पर मुझे उनसे भी नहीं मिलना। उनके जो पर्सनल असिस्टेंट है अमुक नाम, उनसे मेरे को मिला दो। प्रधानमंत्री हंसेगा नहीं, वाह इसने इसके लिए पीएम ऑफिस में पत्र भेजा है। मतलब छोटे अधिकारी से मिलने के लिए बड़ी अधिकारी से प्रार्थना। हंसी तो आएगी ना उसकी सीधेपन पर, उसके भाव में भाव पर, उसके इस सरल स्वभाव पर थोड़ी प्रसन्नता तो होगी ना। ठाकुर जी प्रसन्न हो गए। ठाकुर जी बोले दासानुदासो भवतास्मि भूय। अब इसमें 2 बातें छिपी हैं। पहली बात कि इतने बड़े अधिकारी से इतने छोटे अधिकारी से मिलने की प्रार्थना करना, ये उनको खुश कर देगा, थोड़ी हंसी दिला देगा। और दूसरी बात, भक्ति सिद्धांत में ये सर्वोपरि है। ठाकुर जी के चरण मत मांगो, पहले दासों की सेवा करो। देखो एक सूत्र लिख लीजिए, हरि रीझे तो वैकुंठ दिलावे। अगर हरि आपसे रीझ गए तो क्या देंगे? वैकुंठ दिलावे। और हरिजन रीझे तो हरि सो मिलावे। हरि रीझे तो वैकुंठ दिलावे और हरिजन रीझे तो हरि सो मिलावे। ठाकुर जी यदि खुश हुए तो वैकुंठ मिलेगा, स्वर्ग मिल जाएगा। पर ठाकुर जी को कोई जन रीझ गए हो तो ठाकुर जी से मिला देगो। दासानुदासो भवतास्मि भूय। मुझे आपका नहीं, आपके चरणों में रहने वाले दासों के दासों का दास मुझे बना दो, ये कृपा मुझ पर कर दो नाथ। ये भक्ति का सिद्धांत है। हरि सेवा बाद की वस्तु है, पहले हरिजनों की सेवा, हरि भक्तों की सेवा, वो पहले कर लो। एक भक्ता हुई हमारे भारत में, उनका नाम था रत्नावती। क्या नाम था? रत्नावती, रानी रत्नावती, रानी थी। तो रानी रत्नावती जो थी ये राजकुल की थी। इनके पास में कोई कमी नहीं थी, सब सुख संपत्ति थी। लेकिन इनकी एक दासी थी, वो कृष्ण भक्त थी। रानी की दासी वो कृष्ण भक्त थी। तो रानी जब भी एकांत में अपने कक्ष में जाती तो इनकी जो दासी थी वो कमरा साफ करते हुए, कभी इनके कपड़े लगाते हुए, कभी इनके वस्त्र आभूषण रखते हुए उस समय कृष्ण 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 जपती रहती थी। रानी कृष्ण से परिचित नहीं थी, लेकिन दासी के मुख से जो कृष्ण शब्द का उच्चारण होता था उससे रानी को बहुत सुख मिलता था। तो कभी कभी रानी उसके पास जाती और दासी से बोलती, ये तू क्या बोलती रहती है, मुझे बहुत अच्छा लगता है, ये किसका नाम है, तेरे प्रियतम है क्या? प्रियतम सुनते ही वो जो दासी थी वो तो नेत्रों से अश्रुपात करने लगी, रोने लगी। बोले कि ये मेरे प्रियतम कैसे हो सकते हैं, ये तो जगत प्रियतम, ये तो सबके प्रियतम है, सबके प्राणनाथ हैं। पर आपने आज बोल दिया कि ये मेरे प्रियतम तो नहीं, तो मुझे उम्मीद जग गई है कि शायद ये मुझे प्रियतम रूप में मिल जाए। रानी बोली तू इतना प्रसन्न हो रही है ये सुनकर के, ये है कौन, मुझे इनके बारे में बताओ ना।
पर वो जो दासी थी वो बस कार्य करते हुए निकल जाती, नहीं बताती कि कृष्ण कौन है। प्यासे को पानी ना पिलाओ तो जल की महिमा, जल की उपमा और तीव्र हो जाती है, मिलन की चाह और ज्यादा हो जाती है। रानी व्याकुल हो गई। अब तो वो यही सोचती रहती है, कौन है ये मुझे बताती क्यों नहीं है। कभी फिर पकड़ लेती है, तूने बताया नहीं उस दिन ये कृष्ण है कौन। तो दासी बोली, आपको जान के क्या करना है। बोले कि मैं रानी हूं, मैं चाहे जो जान सकती हूं। बोले ठीक है, परंतु कृष्ण से हो क्या रहा है, ये नाम सुन के आपको कुछ अनुभव होता है। बोले अनुभव तो कुछ नहीं होता, पर बस अच्छा लगता है जब तू बोलती है और बोलते हुए काम करती है, मुझे अच्छा लगता है, इसलिए मेरी इच्छा है जानने की ये कौन है। रानी ने लीलाएं सुनाई कि वही ब्रजेंद्र नंदन, नंद नंदन, यशोदा मैया के लाला श्री कृष्ण हैं, जो ऐसी लीला करते हैं। आदि आदि सब लीलाएं सुनाई। लीला सुनकर के वो रानी बड़ी खुश होती है। अब तो वो पूरे दिन चिंतन करती है, अच्छा ऐसे माखन खाते हैं, ऐसे गोपियों के यहां जाते हैं, ऐसे भाव रखते हैं। 2-4 दिन तो रानी को अच्छा लगा। फिर रानी कहने लगी, मेरे को इससे संतुष्टि नहीं हो रही है, अब मेरे को कुछ और जानना है, मुझे कुछ और बताओ, मेरे को व्याकुलता हो रही है, इनसे मुझे मिलना है। कैसे संभव होगा। देखो, एक दासी के प्रति दासत्व का भाव ले आई है रानी, तो जीवन में ठाकुर जी आ रहे हैं। भगवत भक्त की जाति नहीं होती, भगवत भक्त की पदवी नहीं होती। भगवत भक्त तो भक्त होता है, चाहे वो ब्राह्मण हो, चाहे वो क्षत्रिय हो, चाहे वो विदेशी हो, चाहे वो देसी हो, वो भक्त ही होता है। उसकी शरण ले लो, उससे भगवत प्राप्ति निश्चित है। वृत्रासुर ने अपने प्रथम श्लोक में भक्ति का सूत्र बताया। ठाकुर जी नहीं, ठाकुर जी के चरणन को दास बनो, दासों के दास बनो। रानी कहती, मेरे मन को संतुष्टि नहीं हो रही है, और कुछ बताओ। तो एक दिन दासी ठाकुर जी का ललित त्रिभंगी स्वरूप लेकर के आई और रानी की सेवा में ठाकुर जी पधरा दिए। बोले कि अब इनकी सेवा प्रारंभ कीजिए, उससे सुख मिलेगा। पहले कथा जीवन में आती है, फिर सेवा जीवन में आती है। सेवा जीवन में आ गई, अब तो रोज श्रृंगार करती हैं, रोज सजाती हैं। पहले जीवन में कथा आती है, कथा सुनते सुनते फिर भगवत भक्त जीवन में आते हैं, ठाकुर जी के भक्त जीवन में आने लगेंगे। भक्त के आने के बाद फिर ठाकुर जी की सेवा जीवन में आती है, और सेवा आने के बाद फिर धाम में रहने की इच्छा आती है कि अब तो बस सब कल हम आए एयरपोर्ट पे ही 2-4 सब वैष्णव सब, महाराज जी हमको आप कैसे भी वृंदावन पहुंचो, ऐसी प्रार्थना करो कि वृंदावन का अखंड वास हो जाए। अब ऑस्ट्रेलिया बढ़िया नहीं लग रहा है, सुहा नहीं रहा है। देखो पहले तो भारत छोड़ के यहां आ गए, अब यहां से वापस जाना है। लेकिन व्रज धाम में अखंड वास करने की ये निष्ठा, ये क्रम होता है, ये इच्छा प्रकट होना, ये भी भगवत कृपा है। धाम में इसलिए नहीं, यहां जैसी फैसिलिटी नहीं है, यहां जैसी सुख सुविधाएं नहीं है धाम में, लेकिन फिर भी आप सब तज के वृंदावन वास की इच्छा रखते हो। एक बात हम बोल दें, इतनी सुविधाओं में रह करके भी ऐसे स्थान पर रहने की इच्छा प्रकट होना एक प्रकार से मानसिक ब्रजधाम निवास ही है। मन से तो आप ब्रजधाम के ही हो। मीराबाई के पास में सब कुछ था, पर वो सब कुछ रहते हुए भी यही सोचती थी कि बाला मैं बैरागण होंगी, जिन भेषा मारो सांवरो रीछ है, मैं सो ही भेष धरूंगी, बाला मैं बैरागण होंगी। यहां रहते हुए भी मन में इच्छा होती है कि हम बरसाने बस जाएं, वृंदावन बस जाएं, धाम निवास हो जाए, यमुना पुलिन पर रहने लग जाएं। इतनी व्यवस्थाओं के बाद भी ब्रज की इच्छा, ये भगवत कृपा ही है। में लोग बड़े एटिकेट से रहते हैं, सीधे बैठते हैं, सीधे चलते हैं, सीधे खाते हैं, सरबट भी नहीं आनी चाहिए, ऐसे कपड़े पहनते हैं, जिम वगैरह जाते हैं, फिजिक बनाते हैं, सीधे साधे। फिर उन लोगों की प्रशंसा होती है, देखो इनके बैठने का ढंग, चलने का, उठने का, सब कितना बढ़िया व्यवस्थित है। हमारे ठाकुर जी सोते भी ऐसे हैं, उठते भी ऐसे, खाते भी ऐसे ही हैं। अब राधा रमन राधा वल्लभ जी ऐसे ही रहते हैं, वो बदलते थोड़ी हैं, पूरे दिन टेढ़े ही रहते हैं। और फिर भी देखो हजारों लाखों नावती के जीवन में ठाकुर जी आ गए। बहुत ध्यान से सुनो, पहले नाम आया, एक दासी के मुख से नाम सुना, नाम के बाद कथा आई, और कथा के बाद सेवा आई। क्योंकि जो नाम सुख दे रहा था, अब नाम से वो सुख पूर्ण हो गया, तो अब कथा से सुख मिलने लगा, कथा के बाद अब सेवा सुख देने लगी। लेकिन ध्यान रखिए, भक्ति जिसके जीवन में होती है उसको कभी संतोष नहीं होता। नेक सुन लो भैया, कथा को सुन लो, नेक इधर देख लो।
हम बहुत थके, सच बता रहे हैं, इतनी थकान है फिर भी हम कर रहे हैं, आप लोगों के लिए आए ना, सुन लो। आपको क्या करना, बैठ के सुनना है, बस सुन लो। तो लिख लीजिएगा, जिस भक्त को अपनी भक्ति में, चाहे वो भक्ति नाम की हो, चाहे वो भक्ति कथा की हो, चाहे वो सेवा की हो, चाहे वो स्वरूप की हो, चाहे वो परिक्रमा की हो, चाहे वो एकादशी की हो, अगर अपनी भक्ति से आप संतुष्ट होते हो तो इसका मतलब है कि आप भक्त हो ही नहीं। भक्त को संतुष्टि नहीं होती, वो कितना भी कर ले उसको फिर भी रहता कुछ रह गया है, अभी कुछ अपूर्णता रह गई है, अभी कहीं मेरी कमी चल रही है, अभी शायद हुआ नहीं है। जैसे प्रेमी, वो अपने प्रियतम को या अपनी प्रियतमा को कुछ भी दे दे, अगर उसको ये लगता है मैंने बहुत दे दिया, इसका मतलब है उसका प्रेम है नहीं। लड़ाइयां ही इसीलिए होती हैं दोनों कपल्स में कि वो गिना देते हैं कि हमने तुमको ये दिया, तुम्हारे लिए ये किया, तुम्हारे लिए, अच्छा गिना रहे हो, लेकिन आपका प्रियतम या आपकी प्रियतमा बस करती जाए या करता जाए और कभी गिनाए ना, और उसको तब भी ये लगे मैंने तो अभी कुछ किया ही नहीं तुम्हारे लिए, वही तो प्रेम होता है। ऐसे ही आप एकादशी हर साल सारे महीने की एकादशी करते हो, लेकिन आप साल के अंत में एकादशी करते समय खुश हो जाते हो, इस साल एक भी एकादशी का नियम नहीं टूटा, बड़ा अच्छा हुआ। इसका मतलब कहीं दोष है, आपको संतुष्टि क्यों हुई? वृंदावन गए और वृंदावन की परिक्रमा, गोवर्धन की परिक्रमा, यमुना जी में स्नान, संतों के दर्शन सब करके जब वापस एयरपोर्ट पर आए तो बड़े खुश होकर फ्लाइट में बैठे, बहुत अच्छे से यात्रा हो गई, सब बढ़िया हो गया, कुछ भी छूटा नहीं, अब तो बड़ा अच्छा। इसका मतलब है अभी करी नहीं, आप फिर भी चिंता में रहोगे, कुछ छूट गया, कुछ रह गया, अभी पूरा हुआ नहीं। परसों यहां कथा पूरी हो तो कईयों को ये लगे कि 3 ही दिन बस, ये तो कुछ हुआ ही नहीं, महाराज जी तो ऐसे पलक झपकते से आए चले गए। मैं बोल रहा हूं आपको, पता नहीं भारी लग रहा हो कहीं अरे यार कब जाएंगे वैसे ऐसा लग तो नहीं रहा है किसी को, हमने कोई जबरदस्ती हाथ पकड़ के तो बुलाया नहीं आपको, इतनी संख्या में आप आए हो, इसका मतलब अच्छा लग रहा तभी तो आए हो। तो भक्त को कभी अपनी क्रिया से पूर्णता का अनुभव नहीं होता, संतुष्टि नहीं। एक बात याद रखिएगा, संसार की हर क्रिया में संतुष्टि रखो, संतोष कर लो, जितना किया बहुत है, और भजन में सदैव असंतुष्ट रहो। चाहे जितने श्रृंगार कर लो ठाकुर जी का, सब आगे कह जा रहे तुम्हारे ठाकुर जी तो बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं, अभी कमी रहे, कुछ तो रह गया, अभी और बढ़िया कर सकता था, ये और बढ़िया कर सकता था। ये भाव जितने दिन आपका भक्ति में बना रहेगा, भक्ति उतनी चरम स्थिति को प्राप्त होती रहेगी। जिस दिन आप संतुष्ट हो गए अपने भाव से, उसी दिन भक्ति गिरने लगेगी, घटने लगेगी। और एक बात और कह दूं, अगर आप अपने भजन भाव भक्ति निष्ठा नियम से संतुष्ट हो गए हो, तो इसका मतलब ये समझ लिए ठाकुर जी भी आपसे बस राम राम कर रहे हैं, बहुत है भैया, जितना है वो बहुत है। कई बार ऐसा होता है ना कि किसी के यहाँ का आप भोजन करने जाओ, अब सब्जी वब्जी नहीं लगी बढ़िया, तो दूसरी रोटी बस 2 ही खाता हूं मैं, बस बहुत है। अब आप श्रम मत कीजिए, क्यों सब्जी बहुत अच्छी है, इतनी अच्छी, मुझे रेसिपी लिख के देखना, अपनी पत्नी से कहूंगा वो भी बनावे, पर आप 2 ही दे दीजिए बस, इससे अधिक नहीं। अब बच्चा करना पड़ता है ना, तो आपको भी लग जाता है अच्छा लगा बेचारे को, लेकिन क्या करें, 2 ही खाता है बस। फिर बाहर निकल के रेस्टोरेंट से फिर कुछ मंगाएगा, यार भूख लग रही है, अधूरा छोड़ के आया हूं, उसको बुरा ना लगे इसलिए बोल के आया कि ऐसे ही ठाकुर जी करते हैं। फिर आपको जब संतुष्टि का अनुभव होने लग जाए तो ये समझ जाइए ठाकुर जी वही वाली हरकत कर रहे हैं, बस बहुत है, इतने में ही खुश हूं मैं, तुम इतना ही रहने दो। लेकिन आपको नित्य अपनी सेवा में अपूर्णता लगती है कि नहीं कुछ रह गया, अभी हुआ नहीं, और अच्छा हो सकता था, और बढ़िया, तब समझो ठाकुर जी भी अभी आपकी सेवा से और चाहते हैं, और दो, और करो, और बढ़िया, पर प्रसन्न है, इसीलिए वो असंतुष्टि का भाव बना हुआ है। देखो, एक होती है कि नाम जब आप कर रहे हो, आपने नियम लिया 16 माला करनी है मुझे, तो 13-14 माला होने के बाद फिर देख रहे हैं भीतर कितनी और रह गई यार, ये आज तो पूरी नहीं हो रही है। ऐसी स्थिति जब हो जाए तो समझ जाओ कि नाम भगवान भी कह रहे हैं, काय को परिश्रम कर रहा है, छोड़ दे। लेकिन 16 माला पूरी हो गई और आप ये बचाए 16 तो हो ही गई हैं, अभी और मन कर रहा है, नाम में इतना सुख मिल रहा है, 17 कर लूं और एक आध और कर लें, अरे तुम्हारे ऑफिस का समय हो गया, जाना है आज, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, 1 घंटे की फीस ही तो कट जाएगी, कर ले थोड़ा नाम और जप लेते हैं। ऐसी इच्छा नाम के प्रति, ये अपने अंदर ये अपूर्णता का अनुभव होना, भक्ति के प्रति, भजन के प्रति, भाव के प्रति, सेवा के प्रति, नाम के प्रति, समझो कि आप भक्ति के पथ पर बिल्कुल बढ़िया जा रहे हो, क्योंकि आपको कहीं ना कहीं असंतुष्टि होती है। रत्नावती को अब वही होने लगा, पहले तो नाम से सुख, फिर कथा से सुख, अब सेवा से सुख। लेकिन अब सेवा करते करते भी रत्नावती अपनी दासी को बोलती है,
मेरे को ऐसा क्यों लगता है कि कुछ रह रहा है, जबकि रानी, हम आप लोग तो जैसी सेवा करते होंगे, रानी तो हम तो पुष्प के बंगले बनाते होंगे, वो तो नगों के बंगले बनाती थी, वो तो मणियों के बंगले बनाती थी, वो तो ठाकुर जी के लिए सोने चांदी के थाल में भोग लगाती थी, किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं छोड़ती थी सेवा में, लेकिन फिर भी उसको अपूर्णता का अनुभव होता था, क्योंकि ठाकुर जी उसको स्वीकार कर रहे हैं ना, इसलिए उसके मन में और कुछ करने की इच्छा, और भाव और भाव। तब दासी ने कहा, रानी अब तो एक ही चीज है जिससे आपके हृदय को संतुष्टि तो नहीं मिलेगी, लेकिन हां शांति हो जाएगी, और वो क्या है? बोले हरिजनों की सेवा। हरि की सेवा हो गई, अब हरि यश गाने वाले, हरि दासत्व में रहने वाले, हरि का नाम स्मरण करने वाले और सदा हरि में ही लीन रहने वाले, अब भक्तों की सेवा करोगे तभी आपके चित्त को शांति होगी। ये बहुत ऊंची बात है बंधुओं। आप अपने किसी मित्र को अपने तक सीमित रखते हो, यह मित्रता नहीं है, लेकिन एक दिन आप उसकी मित्रता से इतने परिपक्व हो गए, अब आप उसको घर में ले आए, अपनी मां से भी मिलवाया, अपने पिताजी से भी मिलवाया, अपनी बहनों से भी मिलवाया, अपने भाइयों से भी मिलवाया, और ब्याह हो गया तो अपनी पत्नी से भी मिलवाया। इसका मतलब क्या है? अब आप उसके सखत्व को पूर्ण रूपेण स्वीकार कर चुके हो, आप अपनों से उसको मिला रहे हो। लेकिन कई ऐसे दोस्त हो तो बुरा नहीं मानना है, घर के बाहर ही इसे फोन, हाँ भाई आ गए, बाहर आ जा, भीतर मत आइयो, डोर बेल मत बजियो, मैं ही आ जाऊंगा बाहर, तुम लोग घर में लाने लायक नहीं हो। वो बाहर ही आता है, मिलके तुमको विदा कर देता है, तुमसे बाहर ही मिल लेता है, कभी घर का कोना भी नहीं दिखाया। हाँ कभी कभी होली दिवाली की होती है तो भी कह देता है, सुनो गराज में ही रखा तुम्हारा भोजन, वहीं कर लो, वहीं से निकल लो। ऐसी ठाकुर जी की भक्ति भाव है। ठाकुर जी जब आपकी सेवा से अति प्रसन्न हो जाते हैं, ठाकुर जी जब आपके नाम से अति प्रसन्न हो जाते हैं, आपके भाव से अति प्रसन्न हो जाते हैं, तब अपने जनों से परिचित कराते हैं, अपने जनों से परिचित कराते हैं। फिर आपको हमारे बरसाने के श्री विनोद बाबा प्रिय लगने लगेंगे, फिर आपको हमारे श्री वृंदावन के श्री प्रेमानंद जी महाराज प्रिय लगने लगेंगे, फिर आपको हमारे पूज्य श्री मलुकपीठ वाले महाराज जी प्रिय लगने लगेंगे, आपको हमारे श्री गोरेलाल कुंज वाले पूज्य जय जय सरकार प्रिय लगने लगेंगे, आपको हमारे श्री गोवर्धन के श्री पंडित जी महाराज प्रिय लगने लगेंगे, और इन सब के बाद नीचे कोने में मैं प्रिय लगने लगूंगा। सीधी बात, अभी तक राधा रमण जी से प्रेम था, राधा वल्लभ जी से प्रेम था, बिहारी जी से प्रेम था, गोवर्धन वृंदावन से प्रेम था, यमुना जी से प्रेम था, गोपेश्वर महादेव से प्रेम था, लेकिन अब हरिजनों से प्रीति हो गई है, तो सोचो ठाकुर जी ने आपको स्वीकार कर लिया। आप ये बजा देते हैं और फिर मेरा गाने का मन करता है। मेरे मन में ना लागे कोई रंग, मेरे मन में ना लागे कोई रंग, क्यों? मैं तो रहूं संतन के संग, मैं तो रहूं संतन के संग, ओ मैं तो रहूं रसिकन के संग, मैं तो रहूं रसिकन के संग। देखो एक वो ना इंस्टाग्राम पे एक रील आती है कई बार, तो इसमें ऐसे कभी कभी बच्चे बना के डालते हैं कि अगर हमारे पार्टनर को इसके आगे की लाइन नहीं पता तो उससे ब्याह करना बेकार है। ठीक वैसे ही जब हमने गाना शुरू किया, आप संग गाने लगे, तो लगा कि हाँ अब 2 दिन कथा करने में और आनंद आएगा। इससे आगे की लाइन ही नहीं पता होती तो हम एक ही लाइन गा के चुप हो गए हो। एक लाइन गा के बताना था हमको, तो बस क्या, मेरे मन में ना लागे कोई रंग, मुझे फिर दुनिया के कोई रंग नहीं लग सकते। श्री सूरदास जी कहते हैं कि कृष्ण रंग अगर चढ़ गया, सूरदास काली कामर पे चढ़े न दूजो रंग। अगर कृष्ण रंग चढ़ गया हो, कृष्ण के हरिजनन को रंग चढ़ो, फिर संसार में आप चाहे जहां चले जाओ, हमको आप दुबई ले जाओ, हमको ऑस्ट्रेलिया ले जाओ, अमेरिका ले जाओ, कनाडा ले जाओ, स्विट्जरलैंड ले जाओ, हम फिर भी घूम फिर के ऐसे ही रहेंगे। क्यों? क्योंकि हरिजनों का संग करते हैं, हरिदासों का संग करते हैं, हरिभक्तों का संग करते हैं। नहीं तो लोग, माँ अपने बेटे को पढ़ने भेजती है ऑस्ट्रेलिया, जब गया था बड़ा सीधा सरल बेचारा, सौम्य,
5 साल बाद जब अपनी पढ़ाई करके लौटा, जे कड़े बाल उसके बीच में, यहाँ से कटाकदार बिल्कुल वो दाढ़ी, यहाँ पे वो पहन लेते, क्या बोलते हैं उसको, अंगूठी नहीं, वो क्या बोलते हैं, अरे हाँ जो भी, यहाँ पहन लेंगे, इधर टैटू लगवा रखे हैं यहाँ पे सबरे, और विचित्र सा हो गया, बदल गया। क्यों? संतों का रंग नहीं लगा था। इसलिए हम तो बच्चों, हम पता एक बात, हम विदेश में रहने वाले माता पिताओं से कहते हैं कि अगर विदेश में रहते हो तो कम से कम घर पर बच्चों को अपने धर्म से, अपने परंपराओं से अवगत कराते रहो, और यदि संभावना बन सके, यदि आपसे हो सके, तो कम से कम स्कूल तक की पढ़ाई बच्चों को भारत में ही करा दो। बच्चों को 18 साल तक भारत में ही रहने दो, और वृंदावन, अयोध्या, काशी आदि आदि ले जाते रहो। बच्चे बिगड़ेंगे नहीं। यहां तो फिर बदल जाता है माहौल। उनको संतों का रंग लगवा देंगे तो आप दुनिया के किसी भी कोने में उनको ले जाओ, वो बदलेंगे नहीं। हर स्थिति में वो निभा लेंगे स्वयं को, और जैसे हैं वैसे बने रहेंगे। नहीं तो बच्चों का स्वभाव बदल जाता है, लोगों का स्वभाव बदल जाता है। तो रत्नावती के जीवन में पहले नाम आया, उसके बाद कथा आई, फिर ठाकुर जी आए, लेकिन तब भी चित्त में वो अपूर्णता बनी हुई थी, और उस अपूर्णता की पूर्णता के लिए अब ठाकुर जी ने हरिजन भेजे। हरिजन, एक बात याद रखिएगा, कथा अच्छी लगती है, ठाकुर जी अच्छे लगते हैं, नाम अच्छा लगता है, कीर्तन अच्छा लगता है, लेकिन हरिजनों के प्रति ऐसी श्रद्धा नहीं प्रकट होती। हाँ ठीक है, कथा सुनने तक हम सीमित हैं, लेकिन हमको ऐसी कोई विशेष इनसे लगाव नहीं, आकर्षण नहीं है। आकर्षण होना भी नहीं चाहिए, पर एक विशेष प्रकार की उनके प्रति प्रीति हो जाए तो समझो ये ठाकुर जी की कृपा है। 32 सेवा अपराध हैं, इन पर मैं प्रकाश डालूंगा कथा में। 32 प्रकार के सेवा अपराध हैं। उनमें एक सेवा अपराध पता है क्या है? आप अपने ठाकुर जी की सेवा कर रहे हैं और उस समय कोई हरि भक्त आपके घर आ जाए तो आप उस हरि भक्त को अटेंड ना करके सेवा में ही लगे हुए हैं। किसी कहते हैं बैठा दो इनको, मैं अभी सेवा में। ठाकुर जी कहते हैं मेरे वस्त्र आधे ही छोड़ के पहले जाओ, पहले उससे मिलके आओ, मेरा जन कोई आया है, पहले उसको बैठाओ। हम एक प्रसंग सुनाते हैं कि एक बार वृंदावन से कुछ लोग जगन्नाथपुरी यात्रा पर गए। तो उस समय की बात जब फोन नहीं होते थे, गाड़ियां नहीं होती थी, रोड नहीं थे, इतनी व्यवस्थाएं नहीं थी। वृंदावन से पुरी जाने में 2-3 महीने लग जाते थे लोगों को, बैलगाड़ी से जाते थे। तो कहते हैं कि एक दिन महाप्रभु जी इतने प्रसन्न, जगन्नाथ जी का श्रृंगार चल रहा था, और इतने में ही देखा पुजारियों ने कि जगन्नाथ जी ऐसे झूम रहे हैं। तो पुजारी जी बोले, जय जय, कहा है गो, ऐसे मचल क्यों रहे हो आप? बोले कि मुझे बड़ी प्रसन्नता हो रही है। क्यों? आज आपका भोजन बहुत अच्छा बना है इसलिए, आज आपका श्रृंगार बहुत अच्छा हुआ है, आज आपकी सेवा बहुत बढ़िया हुई है इसलिए। बोले नहीं, आज वृंदावन से कुछ ब्रजवासी मेरे दर्शन के लिए जगन्नाथपुरी आ रहे हैं, और ये सोच सोच के मैं बहुत प्रसन्न हो रहा हूँ, मुझे बड़ी प्रसन्नता हो रही है, मैं बड़ा आनंद में भर रहा हूँ। सुनो, उनके लिए व्यवस्था कर देना, उनके लिए भोजन बनवा देना, उनको आने में 2-2.5 महीने लगेंगे अभी, उनके आने से पहले सब इतना व्यवस्थित कर देना कि उनको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। इतना प्रेम ठाकुर जी करते हैं अपने हरिजनों से। हम अपनी बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन जिस दिन आपको पता चला कि यहाँ पे कथा होने वाली, उसी दिन से उत्सुकता बनने लग गई चित्त में, कब आएंगे, कब गिरधरलाल जी आएंगे, कब कथा होगी, कब ये सब कीर्तन हम सुनेंगे, कथा सुनेंगे। ये उत्सुकता और ये बेचैनी जो चित्त में आती है ना, ये भगवत कृपा से है, अगर हरिजनों के लिए आती है तो। क्योंकि हरिजनों से मिलने के लिए तो ठाकुर जी उत्सुक रहते हैं, ठाकुर जी प्रसन्न रहते हैं। हरिजन, वृत्रासुर जो ये बात कह रहा है, इसकी बातों में कोई चिकनी चुपड़ी बात नहीं कि ठाकुर जी को रिझाने के लिए बोल रहा है। ये भक्त का स्वरूप होना चाहिए। ठाकुर जी को बाद में मांगे, पहले हरिजनों को मांगे। पहले मैं लायक तो बन जाऊं आपके, और लायक मुझको वही बनाएंगे जो आपके हैं। हमारी हरिदास परंपरा में राधे राधे नहीं बोलते, क्या बोलते? कुंज बिहारी श्री हरिदास। क्या बोलेंगे? हमारी हरिवंश परंपरा में क्या बोलेंगे? श्री हरिवंश। क्यों? आचार्यों का नाम क्यों बोलते हैं, ठाकुर जी का नाम क्यों नहीं बोलते? कई लोगों के मन में प्रश्न आता है। मैं बोलता हूं अपनी कथा में कि भाई, इन परंपराओं में आचार्यों का नाम लेने की बात इसलिए कही जाती है कि आचार्यों की सन्निधि ही भगवत सन्निधि के लायक बनाएगी। जब तक हम आचार्यों की सन्निधि नहीं लेंगे, कैसे भगवत सामीप्य प्राप्त हो? हमारे वृंदावन बुरा नहीं मानिएगा, सीधे आके कोई कहने लगे राधे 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 राधे, तो अत्यंत रसिक लोग उसको स्वीकार नहीं करते। लंबे तू इतना बड़ा होगो, सीधे राधे राधे बोल लो। पहले हरिजनन की सेवा कर, पहले सखीन को मना, पहले सहचरीन की सेवा कर, ये तो को अधिकार देंगे तब राधे राधे बोलियो।
दासानुदासो भवतास्म भूय। एक हमारे भारत में बड़े सिद्ध संत हुए श्री राधा बाबा महाराज। कुछ लोगों ने नाम सुना होगा, कुछ लोगों ने नाम नहीं सुना होगा। श्री राधा बाबा महाराज गोरखपुर में विराजते थे और उनकी लीलाएं तो कथाएं तो बहुत अद्भुत हैं। श्री भाई जी महाराज, हनुमान प्रसाद पोद्दार जी और श्री राधा बाबा महाराज, दोनों का अत्यंत सामीप्य रहता था। अगर किसी व्यक्ति को नहीं पता है इनके बारे में तो कभी गीता प्रेस गोरखपुर से ऑनलाइन बाबा का चरित्र, भाई जी का चरित्र मंगाइए, एक बार जरूर पढ़ना। हम लोग बहुत पुराने पुराने रसिकों के चरित्र पढ़ते हैं, सूरदास जी के, मीराबाई के, ये बहुत प्राचीन, लेकिन अभी हमारे ही समय काल में अगर कोई महान भक्त हुए पिछले 100 वर्षों में, श्री राधा बाबा महाराज। राधा बाबा का एक मैं लीला सुनाता हूं कथा में कि राधा बाबा पूरे दिन एक टीन शेड के नीचे बैठे रहते थे और भक्तजन सामने से उनका दर्शन करते थे। लेकिन सुबह सुबह आप 4 बजे उठ करके जब शौच के लिए जाते थे तब एक बूढ़ी मैया इनका दर्शन करने आती थी और वो केवल दर्शन नहीं करती, पीछे पीछे बाबा के संग जाती। वो जहां जंगल झाड़ी में जाते बेचारे वहां पे भी उनका दर्शन करते। कुछ वैष्णवों ने देख लिया, उन्होंने मैया से कहा, मैया तुमको शर्म नहीं आती है? बाबा सुबह सुबह बेचारे अपने नित्य नियम में जाते हैं, तुम वहां भी उनका दर्शन करती हो। और हमने देखा तुम छुप छुप के सब जगह से दिखती हो, क्यों करती हो ऐसा? पूरे दिन बाबा टीन शेड में बैठते हैं, वहीं दर्शन किया करो। तो बूढ़ी मैया के नेत्रों से आंसू आ गए। बोले, मैं सच बताऊं, मैं बाबा को नहीं देखती। बाबा तो पूरे दिन दिखते हैं, बाबा तो पूरे दिन दिखते हैं, दर्शन देते हैं, मैं दिन भर उनका दर्शन करती हूं। पर ये सुबह सुबह जब शौच के लिए जाते हैं ना, उसी समय एक सांवरा सलोना सा लाला इनकी लठिया पकड़ के संग चलता, मैं उसको देखने जाती हूँ, उसका दर्शन करने जाती हूँ, वो रोज दिखता है। तो सब रसिक जन इतने इतने आश्चर्य में आ गए कि मतलब वो इतने पवित्र हैं राधा बाबा कि वे जब अपने नित्य नियम करने जाते हैं तब भी ठाकुर जी उनके संग रहते हैं, तब ठाकुर जी का विशेष दर्शन उनके साथ होता है और वो मैया को दिखते थे। ऐसे थे राधा बाबा। तो एक बार राधा बाबा ब्रज की किसी यात्रा में थे, हमने एक महापुरुष से ये लीला सुनी। तो यात्रा में इतने श्रमित हो गए थे, रोज तो 4 बजे उठ जाते थे, लेकिन आज 7 बजे उठे सुबह। तो राधा बाबा जैसे उठे तुरंत उनके कक्ष में एक महापुरुष बिना किसी रुकावट के घुसता ही चला आया, जिसको वो जानते भी नहीं थे। राधा बाबा उठ करके देख करके बड़े संकोच में आ गए। बोले भाई ये कौन बाबा है, सीधे मेरे कमरे में घुसा चला आया है। तो फिर भी कहा, बोले महापुरुष आपको प्रणाम है, आप कौन हैं, कहां से आए हैं, आपका क्या परिचय है? तो वो जो बाबा उनके कक्ष में आया वो दोनों भुजा उठा करके रोने लगा। बोले मैं सत्य बता रहा हूं, आज पहली बार मेरे स्वप्न में श्री जी आई थी, किशोरी जी आई थी, और श्री जी आकर के मुझसे बोली तेरे भजन को पूरा फल प्राप्त है, वे में नेक दूरी रह गई है, या हमारे में तो को राह बतावे आई हूं कि अपने भजन को फल पूरा कर ले। मैंने पूछी, हे श्यामाजू भजन को फल कैसे पूरा होगा? बोले कि अभी अभी राधा बाबा आए हैं बिड़ला धर्मशाला में। बोले मेरा हाथ पकड़ के श्री जी स्वप्न में लेकर के गई धर्मशाला, और मुझे तो पता नहीं आप कहां रुके, आपके कमरे के बाहर जाके उन्होंने इशारा किया, बोले या कमरा में बैठे बाबा, उनको जाके सुबह दर्शन कर लियो, उनके दर्शन से ही तेरा भजन फल पूरा होगा। ये सुनते ही राधा बाबा नेत्रों से अश्रुपात होने लगा। बोले श्री जी ने ऐसी आज्ञा दी? बोले हाँ। बोले श्री जी मुझसे कह के गई कि आज तुम आज जाकर के इनका दर्शन करना। चरणों में प्रणाम किया और प्रणाम करके बोले श्री जी ने एक आज्ञा और दी है। बोले क्या? बोले बरसाने में एक सदगृहस्थ हैं, उनका नाम है मोहिनी बिहारी, मोहिनी श्याम जी, आप कृपा करके या तो उनके दर्शन कराओ। मतलब श्री जी ने मुझको आज्ञा दी मैं आपके दर्शन करूं, और आपके लिए आज्ञा दी है कि बरसाने में एक संत हैं, एक सदगृहस्थ हैं, संत नहीं है, परिवार है उनका पूरा, मोहिनी शरण जी, आप उनके दर्शन करे आओ, और दर्शन नहीं कर सको तो उनके घर की मधुकरी मंगा करके पालो। ये किशोरी जी ने आपके लिए आज्ञा की है। और ऐसा कहकर अब सुबह सुबह उठते ही कोई अपरिचित आकर के इतना सब कुछ बोल जाए तो उस पर विश्वास नहीं होगा। और ऐसा कहते तुरंत वो बाबा वहां से प्रस्थान किए। राधा बाबा महाराज तुरंत दौड़ करके अपनी छत पर गए देखने के लिए कि ये जाएगा किस तरफ। तो देखा वो दोनों भुजा उठा करके नेत्रों से अश्रुपात वृंदावन की ओर दौड़ा। उसकी स्थिति बता रही थी कि वो झूठ नहीं बोल रहा है। राधा बाबा महाराज ने अपने कुछ सेवकों को बुलाया और सेवकों से कहा एक काम कीजिए, ऐसे करके एक
मोहिनी श्याम मोहिनी जी करके, मोहिनी शरण जी करके एक सदगृहस्थ हैं बरसाने में। हम तो जाने में अभी असमर्थ हैं, पर उनके यहां की मधुकरी ले आओ, रोटी ले आओ। अपने कुछ सेवकों को भेज दिया। उनमें एक घनश्याम जी करके थे, वे ब्रज में, वृंदावन में जो रासलीला होती उसमें कृष्ण बनते थे, तो घनश्याम ठाकुर जी भी थे उसमें। तो उन सबको भेजा, जाओ जाकर के बरसाने में कोई मोहिनी शरण जी सदगृहस्थ हैं, उनके यहां से रोटी ले आओ। अब राधा बाबा महाराज किसी के यहाँ की प्रसादी मांग रहे हैं। राधा बाबा जिनको स्वयं श्री ठाकुर जी के प्रत्यक्ष दर्शन होते थे, वो किसी के घर की प्रसादी मांग रहे हैं, तो इसका मतलब वो कितना ऊंचा होगा। ये सब लोग बरसाने गए और बरसाने में जाकर के इन्होंने पूछना शुरू किया ब्रजवासियों से, भैया यहाँ पे कोई सदगृहस्थ है, उसका नाम मोहिनी शरण करके है। तो सब नाम सुने और सुन के हंसे। बोले क्या काम है उससे? बोले उसके यहाँ की रोटी चाहिए। बोले किसके लिए? बोले राधा बाबा के लिए। तो लोग बाग सुन करके हंसे और सिर पकड़ करके बोले, भैया ये क्या कर रहे हो तुम लोग? राधा बाबा जैसे महान संत को उसके घर की रोटी खिलाओगे? बोले हैं कौन? बोले बरसाने का एक पागल है, उससे कोई मिलता नहीं जुलता नहीं, उसको देख के बच्चे भाग जाते हैं, वो जिस गली में जाता है सब दुकानें बंद कर लेते, कहां से कब क्या उठा ले, पागल है। तो सेवकों ने सोचा राधा बाबा ने आज्ञा की है, लेके तो जानी है रोटी। बोले फिर भी बताओ ना कहां है घर। बता दिया सबने। बोले वहां रहता है, वो तो प्रसिद्ध पागल है, यहां का, चले जाओ। जैसे गए, घर पर पहुंचे तो घर की स्थिति देख करके बिल्कुल नहीं लग रहा है कि एक वैष्णव का घर है। वैष्णव के घर की पहचान अलग होती है। तुलसी का पौधा तो होगा, बाहर कुछ सातिया तो बना होगा, गैया का गोबर तो रखा होगा, ठाकुर जी की सेवा घर में हो रही होगी, दिव्य अगरबत्ती की सुगंध आ रही होगी। ऐसे वैष्णवों के घर की पहचान होती है। हम जिस घर में रुके हैं मेलबर्न में, उस घर का नाम है वृंदावन। और उस घर के जिस कमरे में हम रुके, उस कमरे का नाम है गोवर्धन। जहां भोजन बनता है ठाकुर जी का, उस भोजनालय का नाम है मैया की रसोई। जहां हमारे ठाकुर जी गिरधरलाल जी विराज रहे हैं, उस कक्ष का नाम है बरसाना। और जहां आकर के सब लोग बैठते हैं और बैठ करके वार्ता करें, चर्चा करें, जो कुछ भी करें, उस स्थान का नाम है रास स्थल। अब सोचो कैसा सुंदर पूरा घर, पूरा ब्रज वृंदावन जैसा है। तो मतलब घर में जाकर के ये ना लगे कि यहाँ ठाकुर जी रेंट पे रहते हैं, बल्कि ये लगे मालिक रेंट पे रहते हैं, यहाँ के अधिकारी तो ठाकुर जी हैं। कई घरों में ऐसा लगता है ठाकुर जी रेंट पे रह रहे हैं, कि अलमारी में बैठे हैं। घर जाके ऐसा लगे कि मालिक रेंट पे रहते हैं, ठाकुर जी का अधिकार है। तो लेकिन यहां उल्टा था। जिनके घर से रोटी लाने के लिए कहा था, उनके घर में एक भी वैष्णव लक्षण नहीं थे। घर के भीतर जाकर के सबने हाथ जोड़ के कहा, बोले भैया ये मोहिनी शरण जी कहां हैं? बोले उनसे क्यों मिलना है आपको? बोले कि उनके हाथ से एक रोटी लेनी है हमको। बोले वो पड़े देख लो। तो खटिया चारपाई पे पड़े थे, दोनों पैरों में जूते पहन रखे थे, बूट, और एक के ऊपर एक ऐसे बूट रख करके बिल्कुल ऐसे दोनों पैर हिला रहे हैं, ये हाथ ऐसे धर के। और जिस चारपाई पे पड़े थे, वहां जो दीवार थी उस पर नेताओं के और पुराने जमाने के फिल्म सितारों के चित्र लगे हुए थे। ज्यादा पुरानी बात नहीं है ना। और बढ़िया उन्हीं को निहार रहे थे, ऐसे सिर अपने सहला रहे थे, ये है इनके हाथ से रोटी लेके जानी है। जितने गए उनके चित्त में आई, कहीं हम अपराध तो नहीं कर रहे? भैया एक बार बरसाने में और घूम के आ जाओ, कोई और तो नहीं है? कहीं इसके हाथ से रोटी ले जाके हमने राधा बाबा को खवाई दई और कहीं उनके बने भय भाव सवरे नष्ट हो गए तो अपराध लगेगा हमको। या आचार विचार से कहां से लग रहा है कि इसके हाथ की रोटी? सब जगह एक राउंड और मार के आए बरसाने में। सबने कहा नहीं वही है, एक ही है बस, और कोई नहीं है। बोले पता नहीं कैसी लीला है। दो तीन तो भीतर गए नहीं, बोले हम तो नहीं जा रहे, हम तो पहले बाबा को भी सच्चाई बता देंगे, ले आओ रोटी तो लेके जानी है। तो अंदर रोटी लेने के, भैया आपको प्रणाम, जय श्री कृष्ण, जय श्री राधे। कहां से आ गए हो? सुबह सुबह आ गए, क्या बात है, क्या चाहिए? बोले अपने हाथ से रोटी दे दो। बोले ले लो रोटी, वहां भीतर से आ जाते हैं पता नहीं कहां से मांगने के लिए। बोले नहीं आप अपने हाथ से दे दो। तो पहले तो 10 सुनाई और 10 सुना करके फिर गए और रोटी दे दी। बोले ले जा। और ले करके वो सब लोग राधा बाबा के पास आए। राधा बाबा आपने ये बताई। अब वो बताते कि वो कैसे हैं, उनका आचरण, उनका रूप, उनका स्वरूप। इतने में तो बाबा ने रोटी ली और पहला उसका कवल तोड़ करके माथे से लगा के पा लिया। और जैसे ही रोटी मुख में धारण की है, वो मधुकरी प्रसादी
नेत्रों से अविरल अश्रुधार गिरने लगे, दोनों भुजा उठ गई, किशोरी जी की दिव्य लीलाओं का अनुभव होने लगा, नेत्र लाल पड़ गए, शरीर कंपायमान होने लगा। सामने जो आया जिसके प्रति उनको अधिकार लगा, तोड़ करके उसको हाथ में नहीं दी, बोले मुंह खोलो, सीधे मुख में, और जिसको भी वो टूक पधराते जाए उसके नेत्र बंद हो जाए, नेत्रों से अश्रुधार, और वही श्री राधा